हेलो एवरीवन, आज हम बनाने जा रहे हैं फ्राइड चिकन चीज मोमोज। आपको भी अच्छे लगेंगे, जरूर अच्छे लगेंगे। बनाइएगा भी और खाइएगा भी। मैंने सब उसकी तैयारी ऑलरेडी करके रखी हूँ। सब इंग्रेडिएंट है, उसको मैं अभी आपको बता रही हूँ क्या क्या लेना है इसमें। आइए, ये है सनफ्लावर ऑयल, ये है जिंजर, ये है लहसुन, ये है ग्रीन चिली, हरी मिर्च। ये तीनों को मैंने ग्राइंड करके रखा हुआ, पेस्ट बनाया हुआ है। ये है जीरा, ये है सॉल्ट, ये बारीक किया हुआ पोटैटो है, छोटा सा मैंने लिया है। ये है ग्रीन पीस, फ्रेश मटर, ये है कॉर्न, ये है कैशू नट, काजू, ये है स्लाइस चीज। उसके बाद ये है लेमन, उसमें से मेरे को थोड़ा सा लेना है जूस। ये है मेयोनेज, ये है बारीक किया हुआ बोनलेस, बारीक बारीक कटा है। उसके बाद आता है ये है स्प्रिंग ऑनियन, कांदा पात बोलते हैं इसको। अभी हम फिलिंग के लिए शुरुआत करते हैं। पहले तेल डालेंगे थोड़ा सा, उसके बाद जीरा डाल देते हैं। इसमें चिकन डाल देंगे। अभी जाएगा लहसुन, आधा चम्मच तेल, अदरक 1 चम्मच, अभी मोमोज के कवरिंग के लिए हमने पहले से आटा गूंद के रखा है। आटा बिल्कुल जैसे हम लोग चपाती बनाते, रोटियां बनाते, वैसा ही गूंदना है। ठंडा करना पड़ेगा इसको। ठंडा हो जाने के बाद ही फिलिंग कर सकते हैं।
थैंक यू गाइस फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। होप ये मोमोज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज अपने फ्रेंड्स, फैमिलीज और सबके साथ शेयर कीजिए। फेसबुक, व्हाट्सएप सब जगह पे शेयर कर देना। और एक चीज, हमारे चैनल में जाके नए वीडियोस आ चुके हैं, सो प्लीज गो एंड चेक आउट ऑल द वीडियोस एंड यस, सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू गाइस, एंजॉय योर लाइफ।